हाय तर स्वागत आहे तुमच्या माझ्या पुन्हा एकदा नवीन ब्लॉगमध्ये बघा आता झालेलं आहेत कामं सगळी कामं करून बसलेली बघा फ्रेश झाली अशी मस्त एवढी थंडी वाजती एवढी थंडी वाजती तुम्हाला काय सांगू किसकी किसकी इधर थंडी आहे ना नजर कमेंट मी तो हे देखो मेने काम कर दिया है और फ्रेश हो रही हूँ तो मेरी अभी लडकी आएगी छोटी वाली स्कूल से बडी वाली के तो इतना खासी हुआ है क्या पता आपको फिर भी आगे देख सकते हो मैं क्या करती हूँ तो ये देखो निव्या का लोश बॉडी लोशन तो इतना हाथ फट रहे ठंडी की वजह से तो ठंडी में ये लगाना ही चाहिए तो ये बगा मैं बॉडी लोशन लावना है तो थोड़ा काढ़ा गया एवडो पड़ता मजे पड़ता कोना कुना च होता ऐसा कोना किसका किसका होता है मेरा तो डेली होता है ऐसा तो ये देखो मैंने पूरा बॉडी लोशन लगाया है बॉडी में तो बॉडी तो हट्टी खट्टी है मेरी देख सकते हैं आप तो पूरा पैर भीर सबको लगाने का बहुत अच्छा रहता है बॉडी लोशन फटते नहीं पैर हाथ मेरा तो फटता ही जा रहा है हाथ तो इतने फटे क्या बताओ आपको तो ये देखो मैं इधर लगा रही हूँ पूरा बॉडी लोशन फिर मैं क्या करती हूँ आके देख सकते हैं मजे पूरा बहू सकता तुम्हें तर बघा मागे एवढं छान गाणं लागले तर मला काय सांगू मी गाणे लावत लावत असं फास्ट काम करते आणि मेरा टी व्ही इतका बडा आहे पंचावन्न इंची तरी पण टी कॅमेरामध्ये एवढं छोटं दिसतं काय माहिती का असं असं का होतं आणि इकडं बघू शकता मी आज सगळं काम आवडले भांडे तर माझे बघा खालच्या भरण्या काढून ते पण पुसलं मी आज थोडं हे बघू शकता एवढी भांड्याचं ढिगार असतो माझी कडही सावं निघत नाही मला काय माहिती का थंडीमध्ये नको वाटते मग एवढं सगळं आवडलं आणि बघू शकता तुम्ही माझं कॅमेराचं नाव आहे असं ते आलं तर हे देखो मेरे ने इधर लाया है पेरू तो अमृत लाय है इतने सारे और इतना मेरे को खासी हुआ है फिर भी मैं खाती हूँ पता है आपको किसको किसको प कमेंट में बताना जरा अमृत पसंद है ये पेरू हैं ना एवडे गोड़ होते ना मैं खाली मस्त लागत होती मीठासोबत पहले का ही पन आल ना धुवन खाईस महत्ति का खूब कोई हाथ लाई मे खूब गंदा लगता बहुत गंदा लगता बाबा वो इसलिए मैं ऐसा धोके रखती हूँ कुछ भी लाए तो सिर्फ एप्पल नहीं धोती और लगे धोके लगे खाती हूँ फिर मैंने लिया अपना मसाला डब्बा इधर लिया नमक और आपने चटनी लाल चटनी लिया मसाला देखो लाल मिर्च पाउडर इससे बहुत टेस्टी लग लगता है अमृत तो चलो इतना मिक्स करते हैं फिर जाते हैं टैरिस के ऊपर मैं तो दो खाऊंगी बाबा आज तो खासी जाने तो आती है जाती है पेरों का सीजन नहीं आता हर साल वो आता है मगर ठंडी में आज चल रहता है सीजन तो सीजन से फल खाई चाहते महते का बहुत अच्छा लगता फिर मैं आई टेरेस पे धूप में सेकते सेकते मजा आता है, एक नंबर बहुत भोवते बघा छोटी चटई वरतीच आहे माझी सकाळी छोटी मोठी मुलगी अभ्यास करते ना टॅरेसवर ती मग वरतीच ठेवली गेलं की बसायला एवढं भारी वाटत तो होतं तो उन्हामध्ये एवढी खाशी झाली आवाज तर माझा बघू शकता फिर बी मी खारी आहे समस्त काटके तर इतना अच्छा लगा ना क्या वो आपको एवढा मस्त होता ना पेरू तुम्हाला काय सांगू असे मस्त दोन भाग केले आणि एवढा कंट्रोलच नाही होत छोटे छोटे करायला मग दोनच भाग केले आणि असा ताव मारला ना तुम्हाला काय सांगू बघू शकता असे मस्त मस्त हां <coughs> देख सकते है आप इतना भारी पेरू और मेरे को अभी भी खांसी रही मेरा ग बैठ गया तो मैं खाना नहीं छोडती बाबा कुछ भी होने दो मेरे को तो बहुत अच्छा लगता पेरू और अमरूद बोलते है इसको हिंदी में तो ये देखो इतना धूप में ऐसा बैठ के मैं खाया ना मेरा दाद दुख रहा है फिर भी मैंने खाया पता है तो मेरा दांत भी किड़ गया है एक तो फिर मैंने ऐसा एंजॉय किया टेरिस के ऊपर यहाँ सस्त खा लो एंजॉय के लो तो थी मुलगी शाड़ीतु ते पण येतात मग खायला माझ्यासोबत पोरांना नको म्हटलं ना ती यायच्या अगोदर खायचं पण टाईमच झाला ती आलीच त्यांना नको आयला सर्दी आहे ना मला झाली तर झाली त्यांची स्कूल राहते देखो मेरी छोटी लडकी आई हाफ डेथ था उसका आज फिर स्कूल स्कूल से आती हूँ ऊपर पहले मम्मी चाहिए उनको मम्मी देखा ना खुश हो जाते देखो बच्चे ती का कसी बोलती <laughs> मम्मी तुम्हारा सोड़न खाली को वरती का आली अस बोलत होती कंप्लेट देती होती कितनी क्यूट है मेरा बच्चा मेरा शो ना मेरा बाबू बहुत क्यूट है बातें तो बहुत अच्छी करता है पता है आपको तो मेरा इतना सुंदर सुंदर दो लड़की है ना कि... ये देखो तर तरी तो संगत ना एवटी संग एक एकता बड़बड़ करती है, आनी पर दूसरी छोटी मेरे दो लड़की है ये छोटी वाली की उठी पाए है और बड़ी वाली तो बहुत सुंदर है मेरे दो रत्न है पता है ये देखो है देखो सुबह उठती है छे बजे पढ़ाई करनी अभी सोई थी अभी उठी है देख सकते आप आनी हाँ ती है ना मज़ रोज जरकीन मजती है मैं एवड गारत है बज जरकीन घातले तिनी आणि माझं जर किन कपडे आता व्हायला लागले पोरांना बघू शकता कसे आहेत माझी पोरं सांगू शकता कमेंटमध्ये बघ मी गेले बेडरूममध्ये हिला म्हटलं बाळा तू फ्रेश हो आणि मग माझ्या बाळाला बघा चेंज करून आलं ना मम्मी म्हणते माझी हेअरस्टाईल कर ना तर नाही का जे कर्ल्स असतात हॉकीच्या टेनिस बॉलच्या नाही का फुटबॉल चते जैसे हेयरस्टाइल करता है ना मम्मा तस स्टाइल पाजे माला आशी बोलत होती मांग मैं ती लाशी घालून देती होती हेयर स्टाइल उसको बहुत अच्छा लगता है नया नया मेरे बड़े वाल वाली लड़की को बिल्कुल पसंद नहीं है ये छोटी वाली बहुत सताती है मुझे बहुत मतलब बहुत देखो कैसे बातें करती है मम्मी मेरे स्कूल में अभी उसका एनुअल डे है ना उसमें भाग लिया उसने तो बोल रही थी मम्मी आज ये डांस सिखाया वो डांस सिखाया तो मैं हाँ हाँ करती हूँ और कैमेरा में देखती हूँ देख सकते हैं आप ऐसे मैंने उसके बाल बनाना स्टार्ट कर दिया ये देख सकते हैं आप तो हेयर हेयरस्टाइल खूब आवड़ता मे खूब बगा कस डोले नाक कस करते नकट मज छ छोट है नकटू आनी मोठीचं ना की सर एवढं सरळ आहे हिचं थोडंसं आहे पण माझं छोटापणे असंच होतं नंतर सरळ झालं बरं का मेरा बचपन मे ना ऐसा गोलू गोलू नोस था अभी थोडा बडा आहे मतलब ऐसा हो गया बाद में होता है बच्चो लोक का तो फिर उससे बातें करते करते टीचर ने ऐसा बोला रिक्शा मी हो गया होगा बो बहुत सारा बडबड बडबड आहे देखो पोज़ कैसा दे रही है। फिर मैंने उसका हेयर स्टाइल बनाते बनाते बहुत सारी बातें की है देखो मम्मा ही करती रहती स्कूल से आने के बाद बच्चे लोग को माई चाहिए है ना तो फिर मैंने उसका ऐसा अच्छे से बाल बनाए देखो क्या बड़बड़ कर रही मैं ट्यूशन नहीं जा रही आस तो सब बोल रही मेरे को ट्यूशन नहीं जाना है तो मैंने बोला नहीं ट्यूशन को छुट्टी नहीं उसको पापा चिल्लाते फिर मैंने उसको समझाया और बाल बनाए ऐसे दोनों तरफ से दो चोटी डालने का और पीछे से बो पोनी बांधने का बहुत अच्छा लगता वो बच्चे लोग को गर्ल्स पहनती है ना खिलाड़ू उसके जैसा लगता है फिर मैंने उसका देखो लास्ट में देखो आप बहुत अच्छा लगता है मेरे को इतना नींद आ रहा है इतना नींद आ रहा है उससे बड़बड़ करके मैंने बनाया फाइनली उसका चोटी तो फिर मैंने उसको बोला कैमरा बंद कर देखो कैसे कर रही है छोटा है ना अरे यार ये देखो ये वीडियो एडिट हो गया मेरा ये देखो मेरी बहन का लड़का है ये उसका गाड़ी चला रहा है उसने वीडियो बोल भेजा है मेरे को वो ही एडिट हो गया उसमें फिर देखो ये मेरी लड़की का बाल बन बना <coughs> देखो ऐसे हेयर स्टाइल बनाते हैं आज का ब्लॉग बहुत बड़ा हो रहा है बाबा मेरे को एडिट करने में भी बहुत परेशानी हो रहा है घसा दुख रहा है और मेरा बहन का लड़का है वो गाड़ी चला रहा है उसने वीडियो भेजा वो भी एडिट हो गया जान दो आप देख सकते हैं फिर उसको मैंने नीचे भेजा फिर मैंने सोने के लिए गई बाबा सब लाइट बीट बंद करके इतना अच्छा लगा बॉडी को दोपहर तो में सब काम हो गया ना इसका रिलैक्स बहुत अच्छा लगता बहुत अच्छा बहुत अच्छा तो चलो आज के लिए इतना ही तो बाय